और सब छट दिए। तो ये देखिए इस तरह जब कंप्लीट फिटिंग हो जाती है उसके बाद आप लोगों ने क्या करना होता है, एक ब्लैक और एक इस तरह की पीली को मिला देना और इन दोनों को आप लोगों ने कैपेसिटर के साथ जोड़ देना है। और जो बाहर पंखे से मेन वायर्स आती हैं इस तरह से निकल कर, वो आप जो ये नीचे से निकलती है कनेक्टर वगैरह से, वो आप लोगों ने क्या करना होता है कि एक आप लोगों ने मेन इसको लगा देनी होती है और एक जो होती है वो आप लोग इस तरह ये पीली को लगा देंगे। तो अगर पंखे के चक्कर वगैरह ठीक है तो ओके, नहीं तो आप लोगों ने क्या करना है कि ये ब्लैक वाली आप लोगों ने इधर लगा देनी है और ये ब्लैक वाली आप लोगों ने इधर लगा देनी है। तो इस तरह कनेक्शन से कंप्लीट हो जाएंगे। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तमाम दोस्तों का वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया।